बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करता हूँ कि खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला के फजल से आपकी दुआ से मैं भी खैरियत से हूँ। दोस्तों, आज हम शहद निकालने के लिए आए हैं, छोटा मधुमक्खी का शहद। तो आइए दिखाते हैं आपको कि मधुमक्खी का शहद कैसे निकाला जाता है। और ये शहद पौधे के अंदर लगा है, यहाँ से निकालना काफ़ी मुश्किल है। तो चलिए आपको दिखाते हैं कि हम मधुमक्खी का शहद कैसे उतारते हैं। ये दोस्तों आप देख सकते हैं, इस सुराख के अंदर शहद लगा हुआ है और यहाँ से हम निकालेंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को ऑलराउंडर पर्सन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। लीजिए तो दोस्तों, सुराख मुकम्मल हो चुका है। अब हम इसमें शहद निकालेंगे। चलिए तो गाइस, अब मैं शहद निकालने लगा हूँ। ये आप देख सकते हैं। ओए
बस रह गया हम थोड़ा ही। मानी बर्तन होर कोई नहीं। पटी कर लो बंदोबस्त होर दा। या 2 मिनट देख लवो। नहीं रहने दे। ये देख सकते हैं गाइस आप,